तमिलनाडु से ही हूँ। मुझे बैक पेन की तकलीफ़ थी। बाद में वहाँ हाईटेक में दिखाया मैं। बाद में दूसरे लोकल डॉक्टर में दिखाया, क्या आराम होना था। बाद में इसमें फेसबुक में ये है ना, देखने थे ट्रीटमेंट का वीडियो, और हमारे दोस्त भी बोले थे अच्छा होता है वो को। इससे यहाँ का आया इंशाल्लाह है ना, 10 दिन का ट्रीटमेंट लेने से बेहतर है पहले को आपको। अल्लाह का फजल है। ओके, फर्स्ट